दोस्तों ये हैं फॉबियो विबमर, जिन्हें दुनिया भर में साइकिलिंग स्टंट का बादशाह कहा जाता है। दोस्तों इन्होंने अपने काम में इस तरह से हाथ जमाया है कि मानो ऐसा लगता है कि ये इस चीज को बहुत ही छोटी सी उम्र से करते आ रहे हों। इसके साथ साथ ये हर वक्त इतने अलर्ट रहते हैं कि अगर कोई इनके सामने गाड़ी का दरवाजा खोले या कोई रोड पर अपने काम को कर रहा हो जिससे कि इनको गिरने का खतरा हो, लेकिन ये ऐसी जगहों पर भी बड़े मजे के साथ खेल लेते हैं। दोस्तों हैरान कर देने वाली बात तो ये है कि इन्होंने एक बार हेलीकॉप्टर से सीधा नीचे अपनी साइकिल से छलांग लगा दी थी। भले ही बर्फ में छलांग लगाई हो, लेकिन छलांग लगाने के बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट बात आती है वो खुद को बैलेंस करना। फिर ये बर्फ के ऊपर इतनी स्पीड से साइकिल चलाते हैं कि देखने में मानो ऐसा लगता है कि ये हवा में बात कर रहे हो, क्योंकि उस वक्त इनकी साइकिल की स्पीड 120 किलोमीटर प्रति घंटा थी।